तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आपका गाइस तो आज की इस वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं कि हम इंस्टाग्राम पे अपने मतलब जहाँ भी हमारा कीबोर्ड होता है तो कीबोर्ड में जो साउंड आते हैं टैप टैप की, वो साउंड कैसे लेके आता है। चलिए गाइस जानते हैं। हाँ, उसे जानने से पहले वीडियो को कर देना लाइक, और चैनल पे नए आए तो प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए गाइस जानते हैं। तो सबसे पहले हमको अपना कहीं पर भी कीबोर्ड निकाल लेना है। जैसे अब हम अपना कीबोर्ड निकाल लेते हैं इंस्टाग्राम पर। जैसे हमारा कीबोर्ड है, इसमें आपको 2 जगह सेटिंग का ऑप्शन दिया गया होता है। जैसे पहले हम आपको कीबोर्ड की साउंड, अभी आपको कीबोर्ड की साउंड आ नहीं रही होगी तो आपको कीबोर्ड की साउंड सुनाते हैं। कीबोर्ड की साउंड कैसे आएगी, तो सबसे पहले हमको अपना इस सेटिंग, आपको यहाँ पर 2 जगह सेटिंग दिखने को मिलती है। अगर आपको यहाँ पर ऊपर सेटिंग ना दिखे तो यहाँ पर आपको इमोजी के आइकन पे क्लिक करना है, इधर साइड कर देना है, हमारी सेटिंग ओपन हो जाएगी। तो इनमें से आपको कहीं से भी अपनी सेटिंग ओपन कर लेनी है। जैसे हम यहाँ से अपनी सेटिंग को ओपन कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको दूसरे नंबर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप जैसे ही दूसरे नंबर के ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ऊपर आ जाना है। यहाँ पर ऊपर आ जाने के बाद यहाँ पर आपको दिखेगा साउंड ऑन की प्रेस। यहाँ पर हमारा ये साउंड ऑफ की प्रेस का ऑप्शन बन गया तो हम उसको ऑन कर लेते हैं। वॉल्यूम ऑफ कीज, अब इसमें से हम अपनी वॉल्यूम को कम तेज कर लेते हैं। जैसे हम यहाँ पर 1% करके आपको वो साउंड सुनाते हैं। अरे वो साउंड सुनना गएगा, यहाँ पर आपको साउंड की आवाज आ रही होगी। अगर आपको इस साउंड थोड़ी करनी है तो यहाँ से आप अपने साउंड को कम ज्यादा कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पर अपनी शो ही रह रहे थे, ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद यहाँ पर आपको आपकी साउंड लग जाती है, बस देते हैं आपको आवाज आ गई होगी। यहाँ पर हमारी साउंड लग चुकी है। तो इस वीडियो को कर देना लाइक, चैनल पर नए आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत। और हाँ गाइज, अगर आपको किसी भी ऐप में कोई ऐप डाउनलोड ना हो रहा हो, कोई चीज आपको नहीं आती हो, जैसे इंस्टाग्राम, मतलब कुछ भी एक से लेकर जेड तक कोई भी ऐप हो, कुछ भी चीज हो जो आपको नहीं आती हो, वो वीडियो में कमेंट कर देना। अगली वीडियो में आपके ऊपर वीडियो बना दूंगा। हाँ पर सब्सक्राइब कर लेना गाइस। तो टेक केयर, बाय बाय।